सब्सक्राइब करें एंड प्रेस द बेल आइकॉन सो नेवर मिस एनी अपडेट फ्रॉम लाइव वाइन्स। हेलो एंड वेलकम टू लाइव वाइन्स। मैं हूं अभिषेक और आप में से काफ़ी फ्रेंड हैं जो मोटोरोला मोबाइल यूज करते हैं। वो मुझसे एक सवाल पूछते रहते हैं कि मोटोरोला फ़ोन में जो है वो रिंगटोन कैसे लगे। क्योंकि अगर आप सेटिंग में जाते हैं और सेटिंग में जाने के बाद आप साउंड में जाते हैं और रिंगटोन में जाते हैं तो आप एक चीज़ देखेंगे कि इसमें टोन जो है वो आपको दिखाई नहीं देगा अगर आप कोई अलग से टोन यूज करना चाहते हैं। तो उसके लिए बहुत सिंपल स्टेप हैं जो आपको फॉलो करने पड़ेंगे और आप आराम से रिंगटोन लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले जाना है फ़ाइल मैनेजर में। तो हम ओपन करते हैं फ़ाइल मैनेजर और फाइल मैनेजर में जाने के बाद आप ऑडियो में जाइए। ऑडियो में जाने के बाद आपके पास जो भी टोन हो उस टोन को आप पहले सेलेक्ट कीजिए। तो मेरे पास ये एक टोन है तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या है, कॉपी कीजिए। और कॉपी करने के बाद आपके पास इंटरनल स्टोरेज में एक फ़ोल्डर मिलेगा जो कि रिंगटोन नाम से है। तो रिंगटोन नाम का ये फ़ोल्डर है और आप उस पर क्लिक कीजिए और आप यहाँ से पेस्ट कर दीजिए। और पेस्ट करते ही आप देखिए जैसे कि दो सॉन्ग हैं वो मैंने इसमें पेस्ट कर रखा है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि रिंगटोन आप कैसे लगा सकते हैं। तो उसके लिए अब आप सेटिंग में जाएंगे और साउंड में जाएंगे, फिर आप रिंगटोन में जाएंगे और फिर आप सिम 1 या सिम 2 सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे जो मैंने दो टोन ऐड किया है। ये देखिए, एक हम तुमसे और एक किस दिन, ये दो नाम से टोन आ चुके हैं। तो आपको ये सिंपल स्टेप आप फॉलो करेंगे तो आप आराम से नए रिंगटोन यूज कर सकते हैं अपने मोटोरोला डिवाइस में। वो मोटोरोला डिवाइस चाहे वो आपका E4 हो या E5 हो या G5 या G6 हो। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो आप हमें बताइएगा। और अगर आपके कोई सवाल हों, टेक रिलेटेड न्यूज़ आपको जाननी हो या और कोई सवाल हो, मोटोरोला डिवाइस से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए हो या अन्य डिवाइस के बारे में कुछ जानकारी चाहिए हो, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो कैसा लगा बताइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग लाइव वाइन्स।